हेलो दोस्त, आज हम आपको एक खांसी का अचूक दवा बताने जा रहे हैं जो आप छोटे बच्चे को आप 1 चम्मच डालेंगे तो वो बिल्कुल आराम उसको मिलेगा और लगातार 5 दिन डालेंगे तो सही हो जाएगा। देखिए, आज ये अदरक जिसको मैंने छील के और धो लिए हैं, अब इसको मैं कूट लूँगी। ऐसे इसको मैंने कूट ये मैंने कूट लिया इसे और इसको लेके इसमें चम्मच में गाड़ लेंगे। अब इस अदरक को रस को थोड़ा गरम कर लेंगे गैस पे। हल्का सा गुनगुना हो जाए तो इसमें थोड़ा सा मौध हनी जिसे हम कहते हैं मौध मिला देंगे। मौध में भी गर्म होते हैं और इससे मीठा लगेगा तो बच्चा आपको आराम से ये हो गया। और ये ऐसे ही सुसुम बिल्कुल गुनगुना होना चाहिए और आप बच्चे को पिला दो, बिल्कुल बच्चे को बहुत जल्द आराम मिलेगा। ये 3 दिन तक या 5 दिन तक करते हुए बच्चे ठीक हो जाएंगे। थैंक यू। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और आप मुझे कमेंट में बताएं कि आपका ये नुस्खा कैसा लगा।